तो आज हम फिर से एक बार खेलने वाले हैं BGMI। और BGMI में हम खेलने वाले हैं क्लासिक रैंक लिविक। ये हमारा फ़ोन ज़रा क्या बोले अभी, हमारा फ़ोन ज़रा हैंग हो रहा है, इसलिए डायरेक्ट में अच्छा लो गया। तो आज हम देखेंगे कि आज हम चिकन निकालें, कोशिश करेंगे। इतना हैंग हो रहा है देखो। ये हैंग होते हुए भी मार दिया है। तरफ से ठीक है, फिर से आएंगे, बदला लेंगे इसका। बदला तो लेकर रहेंगे देखो। और ये तो वही है। कितना हैंग होता है अपना में, तो अब भी बदला है तो। और यहाँ पे एक बंदा, दो बंदे। यार बदला इनकम्प्लीट। आपको कुछ तो करना पड़ेगा। ये तो भाई साहब ऑफलाइन है, मर गए यार। तीन नंबर भाई साहब कुछ तो करेंगे। ओहो क्या लैंड है बंदा भाई सड़क। वहाँ पे इसके दोस्त उतरे तो हम जाके मार दे मेरे को।
आज हमारे यहाँ बहुत बारिश हो रही है, अब देख रहे होगे। और यहाँ पे बंदा आते हैं, देखना पड़ेगा उनको। हाँ हाँ हाँ, ये भाग रहा चला। I'm recalling a teammate. Thanks. हमारे पास 6 मुझे लग रहा है कि यहाँ पे ही कहीं तो मेरे को तो बड़ी Watch out. ये हमारा मोबाइल कितना मर गया, कवर ही नहीं है कोई हाथ। 3 नंबर भाई साहब लगे हुए हैं। तो अब तो कोई फ़ायदा नहीं है, तो एग्जिट ले लेते हैं। कितना वक्त लगता है भाई। हो गया हो गया हो गया। तो फिर से एक बार हम ट्राई करेंगे चिकन करने का, और ये बार लास्ट होगा। चिकन हुआ तो ठीक, वरना कल कर लेंगे फिर से। हाँ, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, I need a weapon और ready, Mother. फॉलो तो नहीं होता है, सॉरी सब्सक्राइब कीजिए, शेयर भी कर दीजिए। ये बंदा मेरे को थोड़ा सा मतलब अच्छा लग रहा है खेलने वाला। चलो 4 नंबर भाई साहब के भरोसे। कितना हैंग है भाई, सबसे करवाई सकते काफ़ी मरने तो आते हैं। मारो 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 मारो। सबसे ये हमारा एक तो मोबाइल इतना गंदा है, कुछ एक तो चलता नहीं है इसमें।
क्या ही करें अब। हम सोच रहे हैं ना कि कहीं सेफ जगह, हाँ यहाँ पे उतर लेते हैं। मैं एक डिसाइड कर रहा भाई, 2 नंबर छोड़ रहे हैं मुझे लगता है कि 2 नंबर और पागल है पूरा। मुझे बाहर आ गया तो हमें गन नहीं मिल रहा। मिल गया मिल गया मिल गया। अब हम इस वाले घर के अंदर जाते हैं। इधर भी बंदे आ चुके हैं गाइस, लगता है मार के ही छोड़ेंगे। अब हम 4 नंबर के भरोसे जा रहे हैं रश करने, और मुझे लगता है कि टीम के साथ जाना ठीक रहेगा। देखो क्या है कि हमें इतना खेलना आता नहीं है अभी, तो थोड़ा गड़बड़ हो रहा है हमारा। जल्दी हमको बंदे दिखते नहीं है, पता है ना। अब तो हम ये 4 नंबर के भरोसे जा रहे हैं, वो कुछ कर दे तो ठीक, करना चैलेंज कर दे करना पड़े। कहाँ पे चढ़ के बैठे ये भाई।
मेरे को 4 नंबर पे जल्द ही मरने वाले हैं, क्योंकि भाई खा भी नहीं चल रहे हैं। Watch out! तो हमारे पास यहाँ पे स्कोप ही नहीं है। अब मिल जाएगा स्कोप जल्दी। ले लो। अब हम मारेंगे सबको एक एक करके। थोड़ा किच हो रहा है, विक्स खाना पड़ेगा मेरे को। चलो 4 नंबर में अरेस्ट करते हैं। चलो ये अच्छी चीज़ है, ये बहुत I got बढ़िया है। supplies. इसीलिए हम ऐसे उड़ सकते हैं। और बंदा मिला हमें, अब भी हमको बंदा दिख गया है। हम रश करने जाएंगे अब, और क्या पता क्या होगा। 2 बंदे हैं। डायरेक्ट रश करेगा, डायरेक्ट रश। Please recall me. Got it. बाप रे, अब भी मैं Get in the car. मरना है। तो अब और भी बंदे आएंगे, और आ गए हैं। मरना मरना। ये पता ही था मेरे को। ये मरना भाई। Please recall me. Got it. तो नॉक। बंदा है, बंदा है, बंदा है, बंदा है। कहाँ पे है भाई? आजा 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 आजा। कहाँ पे तो बंदा मतलब दिख नहीं रहा भाई। ऊपर ऊपर है, ऊपर है, ऊपर है। Great. I'm recalling a teammate. रुको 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 रुको। ये बॉट को तो मैं ही मारूंगा। Nice. Awesome. हाँ, इसके बाद अच्छा खासा नीचे Not a problem. इसे तबाही मचा दी है। Please recall me. Please recall me. Got it. 私を置いて逃げる気? 4 नंबर भाई कड़क। ये हमारा फैसला एकदम बराबर था इसके साथ जाने का। अच्छा उधर है कि क्या बोलते हैं, रश करके भाई कहाँ पे अटके हम? इससे अटके ना भाई, बहुत सारे हैं। Please recall me. बहुत मारा भाई, मस्त मज़ा आया।
हमें लग रहा है कि हम रिकॉल तो कर, रुको हम रिकॉल करके आते हैं यहाँ पे। अरे रिकॉल का टाइम खत्म हो गया। तो यार अकेला छोड़ दिया हमको। रुको रुको, अरे करना चल के जाना पड़ेगा। ये बंदा इतना अच्छा स्कोप थे हमारे पास। यहाँ पे तो एक यहाँ पे उतरा है। फिर यार किसने मारा, किसने मारा? रुको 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 रुको, नहीं बुरा। ये अब हमें अकेले को ये जिम्मेदारी उठानी पड़ेगी, जो कि बहुत खतरनाक है और हम पढ़ रही है बहुत खतरनाक। यहाँ पे गया अच्छी और अब होगा 1v3। इसे मैं इनको मार तो सकता हूँ, देखो, पर तो दिखना चाहिए वो कहाँ पे। जोन तो यहाँ पे खत्म हो रहा है। हाँ हाँ हाँ, दिखा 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 दिखा। रुको रुको, शायद क्या वही पे है। कहाँ पे? हट, मैं झाड़ को मार रहा था यार, हो जाता चिकन। कोई ना, हमने बहुत टफ दिया। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही, तब तक के लिए बाय बाय। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो, शेयर भी कर दो।